सर आप कितने गरीब हैं? सर हम बहुत गरीब हैं। कार तो होगी आपके पास? सर कार नहीं है हमारे पास। मोटरसाइकिल? नहीं है, बहुत गरीब हैं हम लोग। फिर साइकिल तो होगी? नहीं है, साइकिल भी नहीं है। सर कुछ तो होगा आपके पास? कुछ भी नहीं है सर। हम इतने गरीब हैं, हमको 2016 में गैस सिलेंडर मिला था। 2025 हो गया, आज तक खाली नहीं हुआ। क्यों? सर माचिस के लिए पैसे नहीं है। साला इतना गरीब आदमी मैं पहली बार देखा है।